अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी आप सबके। उम्मीद करते हैं जी आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों अभी मैं केज के अंदर आया था तो मैंने देखा ये जो नर है इसको सांस का मसला चल रहा है। बरसात के मौसम में ये प्रॉब्लम काफ़ी कॉमन होती है कबूतरों में। तो काफ़ी दोस्त मुझे मैसेजेस करके भी पूछते हैं जी सांस के लिए हम क्या करें, सांस के प्रॉब्लम के लिए। तो आज की वीडियो में मैं इस कबूतर को इंजेक्शन भी लगाऊंगा सांस के लिए और साथ में आपके साथ भी शेयर करूंगा। तो इस वीडियो में मेरे साथ रहें। चले मैं पहले अंदर चलता हूँ इसको पकड़ के, फिर आपके साथ सारा जो ट्रीटमेंट है वो शेयर करता हूँ और फिर एंड पे आपको बताऊंगा कि मैं कौन सा मेडिसिन कौन सा इंजेक्शन यूज़ कर रहा हूँ। तो चले दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। ये दोस्तों आप देख सकते हैं मेल को मैं पकड़ के ले आया हूँ। चले मैं इसको पहले इंजेक्शन लगा लेते हैं। देखें थोड़ा सा वीक कमज़ोर भी हुआ है, इसका वेट थोड़ा कम हुआ है। ये मैंने भर लिया, 1 पॉइंट लगाएंगे इंसुलिन वाली सिरिंज का। छोड़ दो तो दिखा दूं, एक मिनट यार। ये दोस्तों ये मैं आपको दिखा दूं, ये मैंने टाइलोसिन का इंजेक्शन यूज़ किया है। 1 सीसी वाली सिरिंज का 1.1 ml मैंने इस्तेमाल किया है। ये दोस्तों देख सकते हैं इसको मैंने अभी इंजेक्शन लगा दिया। आज पहले दिन, 2 से 3 दिन मैं इसको लगाऊंगा इंजेक्शन और इंशाल्लाह प्रोग्रेस भी इसका आपके साथ शेयर करूँगा।